गली कासिम जान के रिहायशीी मिर्जा का दीवान बेस कैंप में मेरी अदबी दिलबस्तगी का वाहिद इंतजाम था उस दिन जब विजय के साथ गुफ्तगु में शायरी का तस्करा चल निकला तो मैंने कहा जिस तरह गालिब उर्दू अदब की वो शम फरोज़ा है कि जहाँ से एक सिलसिला चिरागों का शुरू होता है बिल्कुल इसी तरह चौदह सौ सदी ईस्वी यूरोप में रोशन ख्याली के आगाज की सदी है शायद सबसे अहम और इनकलाब आफरी लम्हा वो था जब जर्मनी के शहर मेन्स के रहने वाले जोहानस गोटनबर्ग ने 1455 सौ पचपन सदी ईस्वी में खुद अपने ईजाद करदा घूमने वाले छापाखाने में पहली किताब छापी ये चिंगारी जल्द ही एक रोशन अलाव में तब्दील हो गई क्योंकि उसी दौर में फिक्र और फनून लतीफा के हवाले से पूरे यूरोप खास तौर पर इटली में यूनानी और रोमन रिवायात और आज़ादी फिक्र को दोबारा जिंदगी मिली अदबी और फिक्री तहरीरों और फनपारों में आसमानी देवताओं के बजाय ज़मीनी हकायक और इंसानी आर्जुओं को मरकजी हैसियत हासिल होने लगी तो ये था फरसूदा सोच और हाथ लिखी किताबों की मजबूरी का अख्ताम और छपी हुई किताबों की मदद से रोशन ख्याली की आम आदमी तक फरहमी के इनकलाब का आगाज विजय ने गुफ्तु को आगे बढ़ाया इसी दौर में अमरीका और अफ्रीका में अजीम सल्तनतें नमदार हुईं चौदह सौ सदी ईस्वी में एस्टेक लोगों ने मैक्सिको में दुनिया का एक अजीम शहर और अपना दारुल दारखिलान तामिर किया जनूबी अमेरिका के मुल्क पेरू में सूरज की पूजा करने वाली इनका तहजीब अपने अपनेज को पहुंची 1450 सदी ईस्वी में जिम्बाब्वे में अजीम तिजारती सल्तनत के जेर साया ऐसे शहर तामीर हुए जो पत्थरों की चारदीवारी में महफूज होते थे 1470 सौ सदी ईस्वी में फलकियाती आला एस्ट्रोलैब इजाद और बहरी सफर में वक्त और सितारों की मदद से सिमत के तयन में इस्तेमाल हुआ उसी दौर में पुर्तगाल के बादशाहों ने अफ्रीका हिंदुस्तान और जनूबी अमरीका की सिमत बहरी जहाज और महमजू रवाना किए जारी है वैल्यूवर्सिटी